हेलो गाइस, ये देखो एलिफेंट। एलिफेंट को वहाँ पर रख देता हूँ। ओ, ये देखो उसका बच्चा बच्चा भी है। एलिफेंट के पास रख देता हूँ, माँ के साथ थकेगा। ये देखो डॉग, उसके ऊपर एक बच्चा भी है, वहाँ पर रख देता हूँ। वो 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 वो। ये देखो ये क्या है? डॉल। इतना बड़ा डॉल। डॉल को एक साथ रख देता हूँ।